गुड इवनिंग। कपड़ा धोना भूल गया आज तो, अभी धो रहा हूँ। आज तो पानी भी मिला, कल तो नहीं मिला। कोई बात नहीं, आज तो मिला थोड़ा सा। जल्दी जल्दी हाथ चला रहा हूँ, बाज़ार जाना है, सब्ज़ी वगैरह ख़त्म हो गया इसलिए। घर में बारह कोई नहीं है ना, इसलिए सिर्फ मैं ही हूँ अकेली। मेरा बाबू अपनी आंटी के साथ खेल रहा है। जल्दी जल्दी हाथ चला के फिर मैं कपड़ा सुखाने किया। आज तो धूप भी नहीं दे रहा है, पता नहीं कपड़ा सूखेगा कि नहीं। जल्दी जल्दी सुखा रहा हूँ। उसके बाद मैं बाबू को सुला रहा हूँ। बाबू को सुलाने के बाद बेड में सुला दिया उसको। उसके बाद मैं गुआई खाने के लिए आया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इतना ही।